नमस्कार। क्या आप सूखी खांसी से परेशान हैं? गले में जलन सी रहती है और आवाज़ भी बैठी-बैठी है? तो इसके लिए मैं आपको एक्यूप्रेशर के 2 पॉइंट बताता हूँ। पहला है CV16। इस पर टेप की सहायता से ब्यूल मैग्नेट का येलो पार्ट लगा दें। यह चेस्ट कंजेशन, हेवीनेस को कम करता है। हमारा दूसरा पॉइंट है LU7। इस पर पेपर टेप की सहायता से ब्यूल मैग्नेट का वाइट पॉइंट लगा दें। यह थ्रोट ड्राइनेस जो है और ड्राई कफ है उस पर टारगेटेड इफेक्ट देता है। इन मैग्नेट्स को आपको 6 से 8 घंटे तक लगा कर रखना है। अगर आपको सही गाइडेंस चाहिए या एक्यूप्रेशर सीखना है तो आप हमें 8219753694 पर संपर्क कर सकते हैं। थैंक यू।